आसंतु नजर पकाइबा आजिर पाणीपाग अपडेट कौन रही। राज्य में आसंता 2 दिन मध्य अर्थात काली ठारू वर्षा हेबार संभावना रही। एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी कराई। पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्य में वर्षा हेबार संभावना रही बोली कहुच्छी। फल आसंता 20 और 21 तारिख में किछि जिलार हालकारु मध्यम धरण वर्षा हेबा बोली आशंका कराଯାଉଛି। पाणीपाग विभाग अनुसार 20 तारिख में गंजाम, गजपति, कोरापुट, मालकानगिरी, रायगड़ा, कंधमाल, नवरंगपुर, कलाहांडी, सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर और पुरी जिले में हालकारु मध्यम धरण वर्षा हेब। अन्यपटे 21 तारिख दिन केन्दुझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़, बालेश्वर, भद्रक, मालकानगिरी, कोरापुट और रायगड़ में हालका वर्षा हेबा संभावना रही। जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल, झारसुगुड़ा, देवगढ़ और दक्षिण उपकूल ओडिशा रे किछि स्थान में वर्षा हो पारे बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुच्छी। तेबे वर्षा कारण आगामी 3 ରୁ 4 दिन जाए राति तापमात्रा विशेष परिवर्तन हेब नहीं, किंतु परवर्ती समय राति तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री ह्रास पाइबा संभावना रही। बात्या मिथिली बांग्लादेश अतिक्रम करने बेले यार सीधासख कौन प्रभाव पड़ो नहीं।